मेरी जिंदगी में अब दर्द नहीं मगर खुशी का ठिकाना भी नहीं है। क्या हुआ सिर्फ मुंह से पूछने वालों को बताना भी नहीं है। मैंने क्या किया ये सवाल हर बार खलती, मगर गलती सबसे होती है तो खुदा ने भी मेरी तकदीर गलत लिख दी गलती से। बातें तेरी यादें तेरी बातें तेरी कटती नहीं रात मेरी